मेट्रोपॉलिटन पुलिस की स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप ने बीती रात प्रधान नगर इलाके में अभियान चलाकर एक मालवाही वाहन से भारी मात्रा में मादक पदार्थ के साथ वाहन चालक को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार वाहन चालक सिक्किम का निवासी बताया गया है। आरोपी का नाम नीमा दोरजी तामांग है। वो सिक्किम का रहने वाला है। बताया गया है कि सिलीगुड़ी से सिक्किम रूट में मालवाही गाड़ी चलाने का काम वो करता था। आरोपी की गाड़ी से 144 बोतल अवैध कफ सिरप और 10,000 नशीले टैबलेट बरामद किए गए हैं। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सिक्किम पुलिस ने सिलीगुड़ी से ब्राउन शुगर तस्करी से जुड़े मुख्य 2 कारोबारी को गिरफ्तार कर सिक्किम ले गई थी। बताया जा रहा है कि इस दौरान नीमा दोरजी तामांग का नाम सामने आया। आरोपी नीमा दोरजी तामांग अक्सर उन लोगों से मादक पदार्थ खरीदकर सिक्किम में बिक्री किया कर रहा था। इस बार भी नीमा दोरजी तामांग सिक्किम नंबर की मालवाही गाड़ी से सिलीगुड़ी जंक्शन से सिक्किम जाने की फिराक में था। तभी एसओजी की टीम मौके पर पहुंची। इसके बाद मालवाही वाहन की तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान वाहन के अंदर से फल के कार्टून के नीचे नशीले टैबलेट और अवैध कफ सिरप का जखीरा बरामद किया गया। आज आरोपी को अदालत में पेश किया गया है।